الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے اسی کی خاطر اسی کو سجتی ہے اسی کے لیے لائق ہے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں جو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کو معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلند و بالا شانوں والا بادشاہ کے جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا اور اللہ کرے کہ اس کے فضل کے ساتھ اس کے کرم کے ساتھ جہاں ہماری زبانوں سے یہ نکلتا ہے کہ سبحان اللہ ہمارا رب اس شان والا ہے کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا ہمارا دل بھی اس پر قرار پکڑ جائے ہمارا اس پہ یقین محکم ہو جائے اپنے رب کی ذات پہ کامل بھروسہ ہو جائے کہ اگر وہ ہمیں دینا چاہے تو کوئی رکاوٹ آگے نہیں آ سکتی شاید آپ خیال کریں کہ یہ تو الفاظ کیوں دہرائے تو اگر ہم اپنے ایمان کی طرف دیکھیں اپنے معاملات کی طرف دیکھیں تو اکثر و بیشتر لوگوں کی زبانوں سے یہ سننے میں آتا ہے کہ فلاں نے میرے کاروبار پہ بندش کر دی فلاں نے میرا رزق روک دیا در حقیقت اگر رب کی ذات پہ کامل بھروسہ ہونا کیونکہ جیسے اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرما رکھا ہے سبحان اللہ کہ جس بندے نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے تو بڑی مختصر جمعے والے دن آپ کو پتہ ہے کہ لمبی چوڑی گفتگو کرنے کا ٹائم ہی نہیں ہوتا دس پانچ سات منٹ ہے انہوں نے جس موضوع کو کے بارے میں گفتگو فرمائی کہ اللہ والے جو ہوتے ہیں انہیں کسی چیز کا خوف نہیں رہ جاتا اسی کو لیتے ہوئے دو چار باتیں آپ سے کر کے اپنے بیان کو سمیٹ لوں گا کہ ایک طرف تو یہ کہنا کہ یقینی طور پہ اور جو میں بات کرنے لگا تھا کہ اللہ کریم قرآن کریم میں خود فرماتے ہیں کہ جس نے یہ کہا کہ میرا رب اللہ ہے میرا پالنے والا رب ہے اللہ ہے اور پھر اس پر قائم ہو گیا اسے مضبوطی سے تھام لیا اسے پکڑ لیا اللہ کریم فرماتے ہیں پھر اس کے لیے کوئی خوف نہیں ہے کوئی غم نہیں ہے کسی قسم کا اور ادھر تو اخبارات اٹھائے تو بندہ خوفزدہ ہو جاتا ہے ڈر جاتا ہے اور پھر سوچتا ہے کہ یہ اتنے اتنے اشتہار پتہ نہیں کتنے کتنے پاؤنڈ دیتے ہوں گے اتنا خرچہ کرتے ہیں ہڈیاں بنی ہوئی کھوپڑیاں بنی ہوئی اور اس کے نیچے لکھا ہوا کہ کسی نے بند کیا میں کھول دوں گا کسی نے یہ کیا میں کر دوں گا جادو وہ جو سر چڑھ بولے پتہ نہیں کیسے کیسے کانپ جاتا ہے بندہ لیکن اگر پیچھے دیکھا جائے تو یقینی طور پہ مخلوق ہے خدا ان کے پاس جاتی ہے تو اسی لیے تو یہ چیزیں چل رہی ہیں اسی لیے یہ سلسلے حالانکہ ایک چیز اچھے طریقے سے ذہن میں رکھی ہے کہ رب کی ذات پہ کامل بھروسہ پختہ ایمان بندہ اپنے رب کی ذات پہ جتنا کامل بھروسہ رکھتا ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیہ السلام فرماتے ہیں آپ کا فرمان مبارک ہے کہ جس نے رب کی ذات پہ کامل بھروسہ رکھا جتنا پختہ یقین ہوا بلکہ یوں بھی فرمایا کہ تم اپنے رب کو اپنے گمان کے مطابق پاؤ گے اگر تم نے اپنے رب کے بارے میں یہ سوچا پختہ ذہن رکھا اس پہ کہ میرا رب میرے ساتھ ہے میرے رب کی مدد میرے شامل حال ہے میرا رب میرا رکھوالا ہے انت ربی انت حسبی انت علی نعم الوکیل زبان سے نکلا پھر کسی قسم کا اسے کوئی خوف نہیں ہوتا کسی جگہ اس کے لیے کوئی معاملات خراب نہیں ہوتے اور اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ جب بندہ راہ ہدایت چڑھتا ہے
ऐसे सिरसों के पीछे भागता है तो ये उसके कमजोर ईमान की निशानी होती है। और जितना इन सिलसिलों में मुलव्वस होता चला जाता है, ऐसे लोग कि जो मखलूक खुदा को उसकी राह से हटाकर किसी और तरफ लगाने वाले हों, यकीनी तौर पे कभी भी इनके पास जाने के बाद बंदा दिल का सुकून नहीं पा सकता, घर में उसके इत्मीनान नहीं हो सकता। अपने रब की जात पे कामिल भरोसा रखिए, रब ताला उसके साथ जब यकीन होता है फिर वो रास्ते खोलता है, फिर उसकी तरफ से वो इनाम होते हैं, वो इकराम होते हैं कि जिसका बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जरा ख्याल तो कीजिए कि रब करीम अगर कुरान करीम में खुद फरमाते हैं कि कोई भी रूह मैं जब भेजता हूँ तो उसका मकसूम उसके साथ भेजता हूँ। उसने साल गुजारना है, 10 साल गुजारने, 50 साल गुजारने, 100 साल गुजारने, जितना उसका मकसूम है उसके साथ भेजता हूँ, उसके साथ उसको रवाना करता हूँ उसके मकसूम को। अब वो कहे मैं भेजता हूँ, कौन कहे? तेरा और मेरा रब। अल्लाह करीम फरमाए कि किसी रूह को मैं नहीं भेजता मगर उसका मकसूम उसके साथ भेजता हूँ। फिर आप ये गुमान करें, ये ख्याल करें कि कोई उसमें रुकावट डाल सकता है, कोई उसे रोक सकता है? उसने 100 बोरी आपके लिए लिख दी तो ये मुमकिन है कि एक दाना भी उसमें से कोई खा सके? ये मुमकिन नहीं है। हाँ ये जरूर मुमकिन है कि अगर उसने 100 बोरी आपके लिए लिखी है और आप अपने रब की राह में अपने आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में डूब कर उस राह अदायत को मजबूती से थाम के रखते हैं, उसके फरमुदात पे अमल करते हैं, तो ये तो मुमकिन कतई नहीं कि 100 बोरी अगर आपके लिए लिखी है तो एक दाना उसमें से काम कर दे, लेकिन ये ऐन मुमकिन है कि वो 100 की 1000 का डाले। ये आपके ईमान पर है, ये आपके मामलात के ऊपर है। इस पे तफसीर रूहुल बयान में एक बड़ा खूबसूरत वाकया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने रब की मुलाकात के लिए जाया करते, उनकी उम्मत को पता कि हमारे नबी जाते हैं अपने रब के साथ गुफ्तगू की खातिर, उससे बातचीत करने की खातिर। एक दिन उनके एक उम्मती ने इनके आगे यूं अर्ज की कि आप अपने रब के पास जा रहे हैं, मेरा उसने कोई मकसूम तो लिख रखा है ना, जैसे मैं आपका बाप के साथ बात कर रहा था कि हर रूह मकसूम लेके आती है, तो वो मेरा है ना, उसने मेरे हिस्से में लिख दिया है, वो मुझे देता है रोज का रोज देता है, वो मेरा है, उसने मेरा उस लिख दिया है, मेरी तरफ से मेरे रब के आगे ये दरख्वास्त कर दें कि जो मेरा है वो मुझे इस तरह क्यों देता है दिन दिन हर रोज के रोज, मेरा मकसूम है मुझे दे डाल। मूसा अलैहिस्सलाम रब्बे करीम के हजूर हाजिर हुए तो जाकर अर्ज कर दी, कह मेरे रब तेरा फना बंदा यूं अर्ज कर रहा था। उधर अर्ज की, उधर जब मूसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाते हैं तो क्या देखते हैं कि उस घर उस शख्स के घर के बाहर अनाज के ढेर लगे हुए हैं। उस अल्लाह के बंदे ने वो मांगा था तो किस लिए मांगा था, अपने रब के आगे इल्तिजा की थी तो किस लिए की थी, कि वो थोड़ा थोड़ा आता था घर, आता उसे ख्याल आता कि बच्चे शायद अभी पेट भर के खा नहीं पाए। उसने कहा कि मैं अपने रब से अपना मकसूम मांगता हूँ, नबी के आगे अर्ज करता हूँ, नबी मेरा फरियाद पहुंचाएंगे, नबी जब रब के आगे अर्ज करेंगे तो रब करम फरमा देगा। कानून वैसे कवानीन वैसे ही होते हैं कि जैसा हो, एक एक दो दो दिन, तीन तीन दिन, जिस अंदाज से रहमान है उसी तरह, लेकिन जब नबी कहते इसको है कि जब नबी उम्मत के लिए अपने रब के आगे अर्ज करता है तो रब ताला उसके लिए वही कुछ कर देता है जो नबी जिस अंदाज से अर्ज करते हैं। और यही वजह है कि आज तू मैं इन तमाम बुराइयों के बावजूद, इन तमाम खराबियों के बावजूद, इन तमाम हालात के बावजूद, इन तमाम ऐबों के बावजूद, आज ना हमारे पर आग बरसती है, ना हमारे चेहरे बिगड़ते हैं, ना हमारे माथों पे लिख दिया जाता है ये मुनाफिक है, झूठा है। पता क्या होता था, जैसे मैं आप के आगे खड़ा हुआ तकरीर कर रहा हूं ना, जोर और शोर से मुकर्रर लगा हुआ होता, बयान कर रहा होता, और बयान करते करते उस माथे ऊपर लिखा हुआ आ जाता ये झूठा है, मुनाफिक है, लोगों को कुछ कहता है खुद कुछ करता है। चेहरे बिगड़ जाया करते थे, आग बरसा करती, क्या का क्या कर दिया जाता था।
आज कुछ नहीं होता ना, ये पता है किस लिए है? ये बढ़िया बढ़िया मस्जिदा बढ़ा दी वजह नहीं, वजह इतने तो मखलूक है उम्र जाके कर दिए नास नास के, पता है संसारे अपने हालात का। उमरा हाजिरी किसको कहते हैं? अल्लाह करे हमें पता चल जाए कि हम जाएं और वापस आए तो हमारी हालत तब्दील हुई भी हो। मसाजिद में हम आते हैं, बैठ के जाते हैं, वही सख्त दिल लेके आते हैं, बाहर निकले नरमी वाकया नहीं होती, थोड़ा सा और सख्त जरूर हो गया होता है। इबादत किसी और चीज का नाम है, इबादत की कुछ और लज्जत है। अल्लाह के हजूर हाजिरी इंसान के दिल की दुनिया को तब्दील करती है। अल्लाह करे उसके करम के साथ, उसके फजल के साथ हमें वो इबादत हासिल हो जाए कि हमारे दिल की दुनिया तब्दील हो जाए। मैं बात कर रहा था कि ये सारे क्यों नहीं ये मामला हमारे तब्दील होते, क्यों हमारे साथ रायत ही रायत है, क्यों हमारे ऊपर एहसान ही एहसान है, क्यों करम ही करम है? वो सिर्फ एक वजह है कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम, हमारे बादशाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरे और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेपनाह शानों के साथ रौनक का फरोज, और आप अलैहिस्सलाम के साथ आपके रब ने ये वादा कर रखा है कि मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह की ये शान ही नहीं है कि आप इनके दरमियान रौनक का फरोज हो और मेरा अजाब इन्हें आन घेरे। और ये तो कुरान है, हदीस मुबारक में आता है, एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रोने का फरोज है और जिब्राइल अमीन हाजिर हुए और आकर अर्ज की गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लंबी हदीस है, वक्त नहीं है, पौने दो हो गए। वही बात करना चाहूंगा जो करना चाहता था, पूरे तवातर के साथ उस तरह ही बयान करता जैसे ये हदीस मुबारक है। जाते थे फिर आते थे, जब ये गलतियां करें क्या हो, अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, जो खालिक है ना, जो रब है, जो बेनियाज बादशाह है, वो आगे के क्या करना है, जिब्राइल अमीन को भेज रहा है अपने हबीब अलैहिस्सलाम के पास। अल्लाह ताला डायरेक्ट गुफ्तगू फरमाता था अपने हबीब अलैहिस्सलाम के साथ, डायरेक्ट भी पूछ सकता था, लेकिन ये जिब्राइल अमीन बीच में क्यों आए? इसलिए आए ताकि मखलूक खुदा को आखिर तक पता हो, इस होश का दामन हमेशा थाम के रखे, इस चीज को समझ के रखे कि बचे हुए हो ना तो सिर्फ मेरे हबीब अलैहिस्सलाम की वजह से। अगर ये हो तो क्या ये कर दिया जाए? आपने फरमाया नहीं। अगर ये हो तो क्या ये कर दिया जाए? कौन पूछ रहा है? अल्लाह करीम पूछने कौन आ रहे हैं? जिब्राइल अमीन। और किधर पूछने आ रहे हैं? उसी दरबार में कि जिस दरबार में सब कुछ है। तुझे मुझे कैसे नहीं मिलेगा? जब अल्लाह ताला कोई फैसला करना चाहता है तो अपने हबीब अलैहिस्सलाम के दरबार में जिब्राइल अमीन को भेज रहा है। ये भी आका अलैहिस्सलाम आपने ही फरमाया कि नहीं, इनके ऊपर यो भी ना हो, यू भी ना हो, यू भी ना हो। मैं वापस आता हूं बात जो कर रहा था कि नबी जब अल्लाह ताला के आगे अर्ज करते हैं तो कबूल होती है बात। उन्होंने अर्ज की और मूसा अलैहि सलाम ने जाके रब ताला के आगे अर्ज कर दी। रब करीम ने जब उन्होंने अर्ज की तो कबूल की, आ गया अनाज। और इस बंदे ने इसलिए अर्ज की थी कि मेरे पास आए और मैं अपने बीवी बच्चों को सबको इस अंदाज से खिलाऊं, देखूं कि उनके चेहरों पे भी खुशी है, किसी किस्म की कोई ये तिश्तगी नहीं है। और जब आया तो उन्होंने क्या किया, उस बंदे ने, अल्लाह के बंदे ने क्या किया कि उसने मनादी करा दी अपने इलाके में, ऐलान करा दिया कि अगर कोई भी गिरदो नवा में ऐसा है ना कि जिस जो खा रहा हो और दिल करता हो कि अभी थोड़ा सा और खा लेता, आए मेरे पास, मुझे मेरे रब ने दे दिया बहुत कुछ, खुद भी खाया, सबको खिलाया पिलाया। मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं वापस उस अगले दिन और देख रहे हैं कि उसको जो पहले दिन आया था जितना कुछ आया था वो उसने रात होने से पहले सबका सब अपने रब की रजा के हसूल की खातर, अपने रब की रजा की के हसूल की खातर किस तरह के रब ताला की मखलूक को, क्योंकि मखलूक तो उसकी है ना, जो भी है सबका खालिक वो है, उसकी मखलूक को खिला डाला। अगले दिन मूसा अलैहिस्सलाम जब निकले जाने के लिए तो क्या देखते हैं कि जितना ढेर उसके घर के बाहर पहले दिन देखा था उससे दुगना ढेर देखा। अपने रब के हुजूर हाजिर हुए, जाकर अपने रब ताला के आगे अर्ज की, क्या मेरे करीब रहा?
मैंने अपनी उम्मत में से एक बंदे की फरियाद तेरे आगे पहुंचाई थी कि उससे अपना मकसूम मांगा। मैं तेरा पहले तो शुक्र अदा करता हूं कि मैंने तेरे आगे अर्ज की। मैं पहुंचा तो उसके घर के आगे अनाज के ढेर थे। मैं तेरे आगे ये अर्ज करना चाहता हूं, तेरे से ये पूछना चाहता हूं कि क्या जब मैंने अर्ज की तो तूने कोई दो तीन अकसात मुकर्रर की कि जब मैं आज निकला तो उससे दुगना ढेर देखा। अल्लाह करीम ने मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कि नहीं, ऐसा तो नहीं, जब आपने अर्ज की थी, आपने अर्ज की अपनी उम्मत की खातिर, मैंने उसी वक्त कबूल की, जितना उसका मकसूम था उसे भेज दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज की कि ऐ मेरे करीम रब, फिर ये आज मैंने देखा कि पहले से दुगना उसके घर के आगे ढेर था। अल्लाह करीम ने फरमाया कि ऐ मेरे नबी, मामला यूं है कि जब आपने अर्ज की मैंने उसे दे दिया, वो मेरा बंदा, उसने क्या किया, अब वो जिस पे कुदरत रखता था मैंने तो उसको उसका जो कुछ था दे दिया। वो ये कर सकता था कि दुकान खोल लेता, कारोबार इस अंदाज से शुरू कर देता, किसी को जरूरत है ले जाओ, महीने बाद इसका इतना ज्यादा करके मुझे दे देना, या किसी के साथ किसी मामले में भी तजारत की गर्ज से लगा देता। उस मेरे बंदे ने किसी और के साथ तजारत नहीं की, उसने मेरी मखलूक को खिला दिया, उसने मेरी मखलूक पे लटा दिया। उस मेरे बंदे ने तजारत की तो मेरे साथ की, और अब मुझे कसम है अपने जाहो जलाल की कि अगर उसने तजारत मखलूक के साथ, मेरी मखलूक के साथ नहीं की, मेरे साथ तजारत की, बल्कि मेरी मखलूक के लिए को खिला पिला डाला, तो मुझे भी कसम है अपने जाहो जलाल की कि उसके दरवाजे के आगे से कभी लंगर खत्म नहीं होगा। मेरे अजीज साथियों, मेरे अजीज दोस्तों, जो मैं बात कर रहा था, जिसे ये मैंने आपके आगे वाकया रखा कि इन चक्रों से निकलो कि जो उसने आपको दे रखा है वो कोई आपसे ले सकता है। इस चक्कर में पड़ जाओ कि वो किसमें खुश है, उसकी रजा किसमें है। जितना आप मखलूक के खुदा के काम आएंगे, जितना आप उसके मखलूक के लिए काम करेंगे, उतना ही वो आपके ऊपर कर्म करता चला जाएगा। और आखिरी बात करते हुए, जो इन्होंने जो बात कर रहे थे, और दिल में सिर्फ एक चीज को रखो कि वो राजी हो जाए, उसकी खुशनुदी मिल जाए। दिल में सिर्फ और सिर्फ एक ख्वाहिश पुख्तगी के साथ जवान हो कि जो करो उसकी खातर। ये जो अल्लाह वाले हैं, जिनकी ये बात कर रहे थे, जिनके अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि उनके लिए कोई खौफ नहीं है, क्यों नहीं रहा उन्हें खौफ जहन्नम का, कि उन्हें जहन्नम का खौफ इसलिए नहीं है कि उन्होंने अल्लाह की इबादत इसलिए नहीं की, अल्लाह को इसलिए नहीं चाह, इस लालच में नहीं अल्लाह की इबादत की कि अगर वो नाराज हो गया तो मुझे उठा के जहन्नम में डाल देगा। उन्हें कब्र का भी खौफ नहीं है, उन्हें किसी चीज का खौफ नहीं रह गया। किस लिए? कि उन्होंने जो कुछ किया अपने रब की रजा की खातिर। एक खौफ रहा उनके दिल में, किसका? अपने रब का। और किस लिए रहा खौफ? कि कहीं हमारा रब हमारे से नाराज ना हो जाए, उसकी खुशनुदी की खातिर किया। जो कुछ करो उसकी रजा, वो हमारे दिलों के खुफिया भेदों का जानने वाला है, उससे कोई चीज पोचीदा नहीं है। तसन्नों से, रियाकारी से, बनावट से बचो। जो कुछ करो खालसतन उसकी खुशनुदी की खातिर करो, उससे पाने की तमन्ना दिल में डाल दी अल्लाह वालों ने। इसीलिए कहने वालों ने यहां तक कह दिया, जब मखलूक के खुदा को इस अंदाज से उसकी इबादत करते हुए देखा ना, कि ये खौफ है कि कहीं दोज़ख में ना चले जाए, तो इस ये अंदाज इख्तियार किया कि मेरा बस चले तो मैं दोज़ख को बुझा डालू, कि इसके खौफ की वजह से अल्लाह को ना चाह जाए। और लालच की देखा गर्ज कि ये जो जन्नत के चक्कर में पड़े रहते हैं कि अगर मेरा बस चले तो जन्नत को आग लगा डालू, इसकी लालच में उसकी इबादत ना की जाए। मेरे दोस्त, रब ताला, अल्लाह करीम, उसकी मोहब्बत, उसको चाहना, उसे चाहो उसकी खातर, उसके साथ मोहब्बत करो उसकी खातर। एक खौफ अगर दिल में ना ले आओ ना, हर खौफ से निजात पा जाओगे। जमीन के ऊपर का भी कोई खौफ नहीं, जमीन के अंदर का भी कोई खौफ नहीं, आगे उस दिन का भी कोई खौफ नहीं। किस खौफ को अगर ले आओगे? अल्लाह का खौफ। और किस लिए उसका खौफ? कि मेरा रब कहीं मेरे से नाराज ना हो जाए। अल्लाह ताला अपने करम के साथ, अपने फजल के साथ, अपने हबीब अलैहिस्सलाम के सदके से
हम सब के दिलों में अपना खौफ इस अंदाज से डाल दे कि हमारी उसके साथ मोहब्बत हो, हमारा उसके साथ ऐसा प्यार हो कि हमें अपने रब की चाहत हो, हम उसकी रजा की सोचो तो सही। कल उसके हजूर हाजिर होना है ना, सारे पीरों ने भी होना है, सारे मौलवियों ने भी होना है, सारे ख्वास ने भी होना है, सारी आवाम ने भी होना है उस दरबार में। अगर तेरे और मेरे रब ने, जो तेरा और मेरा पालने वाला है, जिसके अलावा कोई काम आने वाला नहीं होता, तैन भी पता है, मैं भी पता है, बंदा जब फस जाए ना तो डाढ़ा खड़ा होकर कहता है सोनिया कर्म फरमाओ, इस मुसीबत तू काट दे। वो कर्म फरमाता है अपने हबीब अलैहिस्सलाम के सदके से। ये जो कुछ होता है हमारे सामने हाल है, ये रसूलुल्लाह के सदके है, आप अलैहिस्सलाम के नालायक पाक के सदके से है। वक्त होता तो मैं इस पे रोशनी डालता, वक्त नहीं है, कोशिश ये करो कि बस। और मैं जो बात करने लगा था, उस दिन सामने अपने रब के हजूर हाजिर हुए और रब ने यह पूछ लिया कि कोई सजदा मेरी खातर भी किया था, कोई रोजा मेरी खातर भी किया था, कोई अमल मेरी खातर भी किया था, या अपने आप को टटोलिए, अपने अंदर निगाह डालिए कि हमारी हर इबादत, हमारी हर तस्वीर, हमारा हर फेर, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई अमेज़िश होती है, कहीं कोई खौफ है कब्र का या दोज़ख का, या कहीं कोई लालच है। इन सब से निकलो, फिर ये जो फरमा रहे थे ना अल्लाह वाले के लिए कोई खौफ नहीं, फिर पता चलेगा कि वो कैसे तमाम खौफों से निजात दे देता है।